नमस्कार सर। नमस्कार। बताइए सर, आपने हमारी कंपनी का प्रोडक्ट यूज़ करा? हाँ जी, अच्छा, कैसा लगा? बहुत बढ़िया है, फ़ायदेमंद चीज़ है, अच्छी चीज़ है। हमको परेशानी बहुत थी। क्या नाम है आपका? मेरा नाम है प्रमोद कुमार भारद्वाज। अच्छा, कहाँ रहते हैं? जौहरी, ग्राम जौहरी। ग्राम जौहरी, अच्छा, कौन सा ब्लॉक पड़ता है ये? शाहावर, जिला? कासगंज। अच्छा, तो इससे पहले भी आपने कोई दवा यूज़ करी हुई? हाँ, ये गांव में डॉक्टर हैं, उन लोगों से लाते थे। जब परेशानी बढ़ती थी तो कोई 50 ले लेता, कोई 100 रुपये ले लेता। परेशानी के साथ में नहीं कोई फ़ायदा दिया उन डॉक्टरों ने दवाई में। हाँ हाँ। बच्चों को लाए, जब नितेश ये लाया, इस कंपनी से जुड़ा हुआ है। जी, नितेश कौन है? नितेश हमारा लड़का है। अच्छा, आपका नाम नितेश है? अच्छा, आपने कौन सी कंपनी का प्रोडक्ट दिया? बनना डे अच्छा, बन्ना डील का क्या दिया? सिरप कौन काय का? खांसी के लिए। अच्छा, खांसी के लिए। फिर जब आपने सिरप लिया फिर क्या हुआ? उससे बहुत बड़ा हमें लाभ मिला, अच्छा, बहुत फ़ायदा हुआ। एकदम मान के चलो, ऐसे समझो रामबाण दवाई जैसे काम करती है। कितने दिनों में? 2 खुराक ली, बस 2 ढक्कन दवाई ली थी। अच्छा, 2 ढक्कन अभी सिरप रखा है, फिर लिया ही नहीं है हमने। जब हमें फ़ायदा दिख गया तो सिरप रखा है वो अभी। अच्छा अच्छा। फिर 2 ढक्कन मारे हमने, डबल मार दिए। बताए तो इन्हें एक है, हमने डबल पी लो, हमें परेशानी थी जी जी जी। तो हमने डबल पी लिया। और पानी गर्म बताया, इन्हें थोड़ा पानी पी लिया, बस हमको आराम है, फ़ायदा। अच्छा, तो आपको इसने फ़ायदा किया? बहुत ज़्यादा फ़ायदा किया। अच्छा, तो इसका मतलब है ये इस कंपनी के प्रोडक्ट जो हैं अच्छे प्रोडक्ट है। अच्छा, धन्यवाद सर।